दोस्तों आज जानते हैं फ्री फायर के कैंपस के बारे में कुछ फैक्ट। फैक्ट नंबर 1, कैंपर ज्यादातर ऊंची बिल्डिंग्स पे जाते हैं कैंप करने के लिए। फैक्ट नंबर 2, कुछ कैंपस मैप के कॉर्नर में जाते हैं कैंपिंग करने के लिए ताकि वो फाइट लेने से बच सके। फैक्ट नंबर 3, अगर सिर्फ कैंपिंग करते रहे तो प्लेयर्स की बैटलिंग स्किल डेवलप नहीं होगी। फैक्ट नंबर 4, कैंपिंग करना रैंक सीजन के बाद से चालू हुआ था, उससे पहले कैंपिंग के बारे में किसी को नहीं पता। फैक्ट नंबर 5, कैंपिंग रैंक पुश करने के साथ साथ थोड़ा एंटरटेनमेंट के लिए भी यूज होता है। पर भाई मैं दिखता नहीं हूँ पर बहुत अच्छा कैंपिंग करता है। किसी माइकल लाल में दम है ही नहीं कि वो अपन को मार सके। मेरा मुंह से निकल गई।